अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अफसोसनाक ख़बर आपके साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, आपको बताएं कि वफाकी दरुल हुकूमत इस्लामाबाद और पेशावर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। दोस्तों, आपको बताएं कि लोग कलमा तय्यबा का विर्द करते हुए घरों से बाहर आ चुके हैं। दोस्तों, आपको एक बार फिर बताएं कि इस्लामाबाद और पेशावर में एक बार फिर ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। दोस्तों, आपको बताएं कि ज़लज़ले की सेंटर की गहराई और नौइयत का पता अभी तक मालूम ना हो सका। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।